आप में से जिसकी सबसे फास्ट स्पीड होगी उसको ये चॉकलेट दी जाएगी। स्टार्ट करो, ठीक है स्टार्ट करो, चलो स्टार्ट नाउ। 1 मिनट में देखते हैं कितने वर्ड आते हैं। हाँ जी, तो आप लोगों की स्पीड क्या है ये देखते हैं। 16, तो रानी जी 16, आप 13 और आप 10। तो रानी जी आप बताएंगे आपकी इतनी स्पीड के कारण क्या है? करती हूँ घर पे प्रैक्टिस करते हो। तो प्रैक्टिस मेक यू परफेक्ट। तो आप भी प्रैक्टिस करिए, यहाँ पे आइए, कंप्यूटर सीखिए। QWERTY कीपैड पे प्रैक्टिस कराते हैं। ASDFG कॉमा LK जो है, तो ये इसका जो QWERTY कीपैड होता है उस पर बेसिक प्रैक्टिस टाइपिंग कराई जाती है। इस टाइप से उससे स्पीड फास्ट होती है। पहले आई थी इन्होंने काफ़ी कैलकुलेशन, इनकी भी स्पीड बढ़ी है बच्चों की, आप लोगों की भी पहले से काफ़ी बढ़ी है और आप लोगों को और काम करना है। तो आप भी यहाँ पर आकर कंप्यूटर सीख सकते हैं, कंप्यूटर टाइपिंग सीख सकते हैं। डाटा एंट्री का कोर्स करा रहे हैं, तो आप यहाँ पर सीख सकते हैं। जो